या अल्लाह आज मेरी ये दुआ ज़रूर कबूल करना। तुझे तेरे रब होने का वास्ता, तुझे तेरे करीम होने का वास्ता, तुझे तेरे रहीम होने का वास्ता। ये इंसान जो मेरा ये पैगाम सुन रहा है, ये मेरा बहुत ही प्यारा है। इसकी ज़िंदगी खुशियों से भर दे, आमीन। इसको बहुत आगे बढ़ाना और तरक्की देना, आमीन। जितनी इसको तेरी ज़ात से उम्मीदें हैं उससे ज़्यादा इसकी मदद करना, आमीन। इसकी ज़िंदगी में उजाला भरना और इसका नसीब अच्छा करना, आमीन। ये पैगाम हर उस इंसान को भेजना जो आपको अजीज़ है। हो सके तो मुझे भी, अगर मैं भी अजीज़ हूँ तो क्या पता किस वक्त किसकी दुआ बारगाह इलाही में कबूल हो जाए। शरीफ की तब्दीली का एक नायाब मंजर देख रहे हैं। अगर ये मंजर देखकर आपका ईमान ताज़ा हो जाए तो इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए कि हर आंख ये प्यारा मंजर देख ले। जज़ाकल्लाह।